एक तो ये है कि आप ख़ास तौर पर जो चिकनी चीज़ें हैं ना, तली हुई चीज़ें हैं, वो बिल्कुल छोड़ दें। खट्टी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें। कॉलर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप कैसे हैं अंकल? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मेरी बहन कौन और कहाँ से कॉल कर रही हैं? आयशा कॉल कर रही हूँ लंदन से। आयशा बहन लंदन से, फरमाइए मेरी बहन का क्या सवाल है? पिछली बार मैंने आपको फ़ोन किया था सांस की तकलीफ के लिए और आपने एक नुस्ख मुझे बताया था। एक नुस्खा बताया था या नुस्खा बताया था? नुस्खा अच्छा बताया था। अच्छा 7 दिन के लिए और मुझे नहीं आराम आया अभी तक, बहुत सांस की तकलीफ तो अभी सांस की तकलीफ आपको कितना अरसे से? तकरीबन 2 साल हो गए। 2 साल में एक हफ्ता दवाई, एक हफ्ता आपने खुराक इस्तेमाल की है, क्या इस्तेमाल किया और इतनी जल्दी कैसे? आपको ये कंटिन्यूसली कम से कम भी इलाज बिलग़िज़ा कम से कम भी 3 महीने। अच्छा 3 महीने इस्तेमाल करेंगे फिर फ़ायदा होगा। लेकिन क्या इस्तेमाल किया आपने? मैंने इस्तेमाल किया अदरक का पानी, वेरी गुड, ब्लैक सीड ऑयल और हनी। वेरी गुड। इसी को नहीं छोड़ना है आपने, इसको कंटिन्यूसली इस्तेमाल करें। और इसके साथ साथ आपको कब्ज़ की शिकायत तो नहीं है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो ये है कि आप ख़ास तौर पर जो चिकनी चीज़ें हैं ना, तली हुई चीज़ें हैं, वो बिल्कुल छोड़ दें। खट्टी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें और इसके अलावा जो है चीज़, बर्गर, ये चीज़ें सब छोड़ दें। बाकी ये 2 चीज़ें आप 3 चीज़ें कंटिन्यूसली इस्तेमाल करें। शुगर तो नहीं है आपको? नहीं। तो इंशाल्लाह बस ये कंटिन्यूसली इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको आराम आएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया कॉल करने का।